तो गाइस ये जो बर्ड अभी आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हो ये है दुनिया का सबसे अजीब बर्ड। जी हाँ, ये है उल्लू यानी कि एक आउल। क्या आपको पता है कि उल्लू अपनी गर्दन को 270 डिग्री तक रोटेट कर सकता है, यानी कि भाई जिस तरह ये आगे देख सकता है वहीं बैठे बैठे अपनी गर्दन से ये बाआसानी पीछे भी देख सकता है। और लोगों को लगता है कि शायद ये काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक होता है, लेकिन हकीकत में ये बहुत ही ज़्यादा शांत है। अब आप लोग मुझे कमेंट में बताओ कि क्या कभी आपने ज़िंदगी में उल्लू को देखा है या नहीं। भाई मैंने तो एक दफ़ा देखा हुआ है।